الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليس باليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. بزرگ عالم محترم ان آیات کا ترجمہ سماعت فرمائے. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء اور یہود نے کہا کہ نصارہ حق پر نہیں ہیں. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء اور نصارہ کہتے تھے کہ یہود حق پر نہیں ہیں. وهم يتلون الكتاب دونوں توریت اور انجیل کو پڑھنے والے تھے. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم اسی طرح کہتے تھے مشرکین جو کہ نہیں جانتے تھے جاہل تھے. فالله يحكم بينهم يوم القيامة بس اللہ تبارک و تعالی ان کے درمیان میں فیصلہ کرے گا قیامت کے دن فیما کانوا فیہ یختلفون جن باتوں میں وہ جھگڑتے تھے اختلاف کرتے تھے. ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ کے ذکر سے مسجد کو آنے سے لوگوں کو روکے. وسع فی خرابها اور مسجدوں کو ویران کرے. اولئک ما کان لہم ان یدخلوها الا خائفین ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ لوگ مساجد میں ڈرتے ہوئے داخل ہوتے. لہم فی الدنیا خزی ان لوگوں کے لیے دنیا کے اندر ذلت ہے رسوائی ہے. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور ان کے لیے آخرت میں دردناک عذاب ہے. ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی یہودی اور نصارہ کے آپسی اختلافات اور ان کے آپس کے جھگڑے اور ان کی خرابیوں کا فتنہ و فساد کا ذکر فرما رہے ہیں. یہودی نصارہ کو کہتے تھے کہ تم لوگ حق پر نہیں ہو اور نصارہ یہودی کو کہتے تھے کہ تم لوگ حق پر نہیں ہو. حالانکہ دونوں کتاب کو پڑھنے والے تھے. دونوں کے پاس کتاب تھی. یہودیوں کے پاس توریت تھی اور عیسائیوں کے پاس انجیل تھی. جس طرح سے یہودی اور نصارہ آپس میں لڑتے تھے جھگڑتے تھے اور آپس میں اختلاف کرتے تھے ایسے ہی مشرکین مکہ یہ کہتے تھے کہ یہودی اور نصارہ یہ دونوں حق پر نہیں ہیں بلکہ ہم لوگ حق پر ہیں. بتوں کو ماننے والے بتوں کو پوجنے والے بتوں کی عبادت کرنے والے جو ہیں یہ صحیح راستے پر ہیں اپنے آبا و اجداد کے دین پر قائم ہیں اور جو یہود ہیں جو نصارہ ہیں ان لوگوں کا دین ان لوگوں کا مذہب باطل ہے درست نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں
कि यहूद और नसारा के दरमियान में जो इख्तिलाफ है वो कियामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उसका फैसला करेंगे। अगर यहूदियों ने बनी इसराइल ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया और उनकी शरीयत के मुताबिक अमल किया तो फिर उनके हक में फैसला होगा, और जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए तो फिर हजरत ईसा पर ईमान लाना चाहिए था, हजरत ईसा की किताब को मानना चाहिए था। अगर हजरत ईसा पर वो लोग ईमान नहीं लाए और उनकी शरीयत को ठुकरा दिया, उनकी शरीयत का इनकार किया, तो फिर फरमाया कि उनके हक में फैसला नहीं होगा, क्योंकि जिस वक्त जो पैगंबर और जो नबी तशरीफ लाएंगे उनकी नबूवत को तस्लीम करना, उनकी शरीयत को तस्लीम करना ये हक है और सही है। अब अगर यहूदी और नसारा ये कहने लगे, ईसाई ये कहने लगे कि हम लोग अपनी किताब के फॉलोअर हैं, अपनी किताब को मानते हैं, अपनी किताब पर चलेंगे, हम कलाम पाक को नहीं मानने वाले, तो वो फिर बातिल है। अभी हुजूर रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मानना और कुरान पाक पर ईमान लाना, कुरान पाक के अहकाम पर चलना ये उनके लिए जरूरी और लाजिम है। उन लोगों का इख्तिलाफ इस कदर बढ़ गया कि वो लोग आपस में एक दूसरे को इबादत से भी रोक देते थे। नसारा ये बैतुल मक़दिस में मस्जिद अक्सा में यहूदियों के दाखिले पर पाबंदी लगाते और वहां आने से रोकते। इसी तरीके से बैतुल्लाह के अंदर हुजूर रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इबादत करने से रोक दिया गया, और एक मौका रहमत का इनास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और हजरत सहाबा पर सन 6 हिजरी में वो आया है कि आपको उम्रे से रोक दिया गया। हुदैबिया के मकाम पर वो वाकिया भी मशहूर है। इस आयत में इन तमाम वाकियात की तरफ इशारा किया गया है। वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह अन युज़्करा फीहा इस्मुहु वसअ फी खराबिहा, उससे बड़ा ज़ालिम कौन होगा। आयत का अंदाज देखिए, कुरान कहता है उससे बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह के घर में बंदों को आने से, अल्लाह का नाम लेने से रोक दे। जब हजरत यहया अलैहिस्सलाम का कत्ल कर दिया गया, यहूदियों ने हजरत यहया अलैहिस्सलाम को कत्ल किया, वजह यह थी कि हजरत यहया अलैहिस्सलाम ने बादशाह की मुखालफत की थी। हजरत यहया बड़े आबिद बड़े जाहिद किस्म के थे, और जब छोटे थे तो बच्चों के साथ खेलते नहीं थे। बच्चे अगर उनको खेलने के लिए बुलाते तो हजरत यहया कहते कि मैं खेलने के लिए पैदा नहीं हुआ हूं, और बसा अवकात हजरत यहया अलैहिस्सलाम जंगल की तरफ चले जाते। फिर इनके वालिद इनकी वालिदा इनको ढूंढते रहते और जंगल के पास जाते तो वहां ये नजर आते। बसा औकात वहीं पर ये जाकर अपना अच्छा खासा वक्त गुजारते थे। लिखा है किताबों के अंदर कि हजरत यहया अलैहिस्सलाम पर जो वही उतरी है वो जंगल में ही उतरी है। जंगल में थे वहीं पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए। उनके जमाने में हजरत यहया जब नबी बनाए गए तो उनके जमाने का जो बादशाह था वो बादशाह एक खातून पर फरेख्ता हो जाता है, इश्क कर बैठता है, और वो औरत हालांकि दूसरे की बीवी होती है, वो औरत दूसरे की बीवी होती है बगैर निकाह के, उसके शोहर से तलाक लिए बगैर, ये अपने दबदबे की वजह से, रौब की बदौलत, बादशाह होने की वजह से उसकी बीवी को अपने महल में ठिकाना देता है और रखता है, और वो तमाम काम सरजद होते हैं जो एक मियां बीवी के दरमियान में कायम पाते हैं। तो बहरे के हजरत यहया अलैहिस्सलाम ने इसकी मुखालफत की, हजरत यहया अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार किया गया, कैद में डाल दिया गया, जेल में डाल दिया गया। एक वक्त वो आया कि बादशाह की भी जिस औरत पर बादशाह फरेफ्ता था, इश्क कर गया था जिस औरत के साथ, वो औरत और उसकी बेटी ने मुतालबा किया। वाकयात कई तरह से बयान हुए हैं हजरत यहया अलैहिस्सलाम के, तो मैं खुलासा और मुख्तसर करके पेश कर रहा हूं कि बादशाह उस औरत ने और उसकी बेटी ने हजरत यहया अलैहिस्सलाम के कत्ल का और उनके सर को एक कश्त में लाने का मुतालबा किया कि आप हजरत यहया के सर को हमारे
सामने पेश करें अगर आप इतनी मोहब्बत करते हैं। उस औरत की बेटी ने ये मुतालबा किया, उस औरत ने भी अपनी बेटी को सिखा के दिया कि जब बादशाह तुमसे खुश है, तुमने एक डांस करके दिखाया बादशाह को और बादशाह उस पर बहुत खुश हुआ है और तुम्हें इनाम के लिए कह रहा है, तो तुम इनाम में हजरत यहया का सर मांगो। उस औरत ने सिखा करके दिया। मेरे के बादशाह बड़ा नादान था, जाहिल था और औरत की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया था, लिहाजा उसने हजरत यहया को कत्ल करके सर को उस औरत के सामने पेश कर दिया। जैसे ही बादशाह ने कत्ल किया तो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे, जो ईसाई कहलाते थे, तो उन लोगों को बड़ा गुस्सा आया और इसकी पादाश में कई अरसे के बाद, बहुत अच्छा खासा वक्त गुजरने के बाद, इन्होंने उसका इंतकाम और बदला लिया कि हजरत यहया को तुमने कैसे कत्ल कर दिया था, क्यों कत्ल किया था। लिहाजा वो लोग भी नादान थे ईसाई और उन्होंने इसकी पादाश में यहूदियों के मकानात भी तोड़ दिए और बैतुल मक़दिस पर भी कब्जा कर लिया, बैतुल मक़दिस की इमारत को भी तोड़ दिया। तो दोनों बातें थी, दोनों हक़ नहीं थे। एक ने नबी को कत्ल कर दिया, दूसरे ने कुछ अरसे के बाद बैतुल मक़दिस को भी मुनहदिम कर दिया, इमारात को गिरा दिया, तहस नहस कर दिया। इस आयत में इस तरह की इशारा किया गया, वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह, कि वो लोग बड़े जालिम हैं जो अल्लाह के घर को मुनहदिम कर देते हैं। वसअ फी खराबिहा, खराबिहा मतलब खराब कर देते हैं, मुनहदिम कर देते हैं। हुजूर रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का से पहले आप एक मौके से मस्जिद हराम में नमाज पढ़ रहे थे। अबू जहल ने नमाज पढ़ते हुए देख लिया और अबू जहल ने कहा कि मैंने आज मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आज उनको देखा है नमाज पढ़ते हुए, कल अगर मैं इस जगह पर उनको सजदा करते हुए देख लिया, वो मुझे मिल गए, तो उनका सर रोम डालूंगा, उनका सर जिस्म से अलग कर दूंगा। मुस्लिम शरीफ के अंदर रिवायत मौजूद है, ये वाकिया मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। तो जब ये कसम उसने उठाई, दूसरे दिन हुजूर रहमतुल्लाह अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह मस्जिद हराम में नमाज पढ़ते हुए पाए गए। अबू जहल अल्लाह के नबी को तकलीफ पहुंचाने की गरज से आगे बढ़ा। जो कुफार मुशरिकीन थे, जो देख रहे थे अपने लीडर को एक जुल्म करते हुए, उनको बड़ा मजा आ रहा था। तो अबू जहल जैसे आगे बढ़ा, फिर पीछे हट गया। आगे तो बड़े जोर से गया था, लेकिन बहुत जल्दी पीछे हट गया। तो उसके चाहने वाले थे, उन्होंने कहा कि आप तो आगे बढ़ रहे थे मारने के लिए, लेकिन आप पीछे हट गए, माजरा क्या है। तो अबू जहल कहता है कि मैं जैसे आगे बढ़ रहा था तो मुझे एक बड़ा गड्ढा नजर आया और जिसमें आग दहक रहा था, जिसमें आग के शोले आसमान से बातें कर रहे थे, मुझे ऐसा महसूस हुआ, इसीलिए मैं पीछे हट गया। अबू जहल को भी यकीन था। इमाम अल-हरमैन नबीउल क़िबलतैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर अबू जहल आगे बढ़ता और मुझे तकलीफ पहुंचा देता तो फरिश्ते उसके टुकड़े टुकड़े कर देते। अरअयत अल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला, कुरान करीम के तीसरे पारे में सूरह नईम में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अलक में इसको बयान फरमाया, सूरह अलक में इसको बयान फरमाया है। एक तो ये वाकिया हो गया और दूसरा वाकिया यहूदी और ईसाइयों का आपस में है कि मस्जिद अक्सा को उन्होंने मुनहदिम कर दिया था और फिर इसी तरीके से हुजूर रहमतुल्लाह अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के काफी अरसे के बाद जब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की हुकूमत आती है तो आपने बैतुल मक़दिस को फतह किया है, फिर आपने दोबारा तामीर करवाई है। फिर उसके एक लंबे अरसे तक ये ईसाइयों के कब्जे में बैतुल मक़दिस चला गया, फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इसको फतह करवाया, फिर उसके बाद कुछ अरसे के बाद ये बैतुल मक़दिस पर इसी तरह यहूदियों का बनी इसराइल का कब्जा पड़ गया। इस आयत में हमें कई चीजें सीखने को मिलती हैं, कई मसाइल इससे हमें समझने को मिलते हैं कि मस्जिद से हर एक इंसान का रिश्ता जुड़ना चाहिए और जो भी इंसान मस्जिद में आने से किसी को भी रोकता है वो जालिम है। समझ में आ रही?
हुजूर रहमतुल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद ही से जंगों की तैयारी फरमाते थे, मस्जिद ही से मदरसे और मतलब की तालीम आपने जारी फरमाई, मस्जिद ही से आपने बैतुल माल कायम फरमाया, मस्जिद ही से आपने बच्चों की, बड़ों की, बूढ़ों की, ख्वातीन की, मस्तूरात की तरबियत फरमाई। आपके पास ख्वातीन पर्दे में आते थे मस्जिद में और मसाइल दरियाफ्त करते थे, कुफ्फार मुशरिकीन आते थे उफूद की शक्ल में आते थे, आपसे कोई मसाइल दरियाफ्त करते और जो भी उनका मसला होता वो अल्लाह के रसूल के सामने पेश फरमाते। तो मस्जिद में किसी को भी आने से हम नहीं रोक सकते। अगर कोई काफिरों मुशरिक मस्जिद में आना चाहता है और अकीदत की निगाह से आना चाहता है, वो पाक साफ है, उसको हम आने देंगे। अगर उसकी नीयत खराब है, उसका इरादा खराब है, तो फिर हम उसको रोकेंगे। बात समझदार है। और मस्जिद ये इस्लाम का मरकज होना चाहिए। यहां से बीमारियों, जो बीमार हमारे मोहल्ले में, जो गरीब यतीम बीमार मजबूर हैं, उनके लिए यहां से दवाइयों का इंतजाम, उनके लिए हॉस्पिटल वगैरह के इंतजाम, गरीब बच्चों के पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप और उनकी पढ़ाई की रहनुमाई, इस तरह की चीजें जारी होनी चाहिए। हमारे मोहल्ले में कितने अफराद हैं जो नमाज नहीं पढ़ते जी। फी खराब यहां हजरत मुफ्ती शफी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि फी खराब यहां, यानी मस्जिद को मुनहदिम कर दिया, वैरान कर दिया, तो सिर्फ मस्जिद की दीवारें तोड़ देना, छत को गिरा देना, ये मुनहदिम कर देना नहीं है, बल्कि ये भी लाजिम है कि नमाजी नमाज को नहीं आ रहे हैं, महल्ले के लोग नमाज को नहीं आ रहे हैं, तो ये भी वैरान करने में लाजिम है, बर्बाद करने में इसको भी शामिल है। लिहाजा हमारे महल्ले में कितने लोग हैं, कितने नमाज को आ रहे हैं, कितने नहीं आ रहे, ये भी इसका निजाम भी मस्जिद से बनना चाहिए। मस्जिद से इस्लामी तालीमात की और मुसलमानों की रहनुमाई, और यहां से ऐसे शोबे बनाए जाए कि मुसलमान ख्वातीन मर्द और हजरात ये कोर्टों के चक्कर ना काटें जी, कचहरियों में ना जाएं, मुकदमात लेकर अदालतों में ना जाएं, बल्कि इस्लामी अदालत हो मस्जिद, अपना मसला जाकर के मस्जिद के इमाम को पेश करें, मस्जिद के खतीब को पेश करें, मस्जिद में मौजूद मुफ्ती साहब को पेश करें कि हमारा ये मसला है, इसका क्या हल निकल सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहां अब तक चल रहा है, ये एक अच्छा निजाम है, इससे और आगे बढ़ेंगे, तफसीर की मजलिस का इनका और भी आगे काम करते रहेंगे इंशाल्लाह। हमारे जिम्मेदार हजरात बड़े जज्बे में और बड़े शौक में और बहुत ही दीनी अहमियत रखने वाले, उन लोगों का काफी इरादा और अजाइम रखने, अल्लाह उन्हें कबूल फरमाए और इसी तरह तरक्की भी दे। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि मस्जिद ये वो मरकज है जहां से हुजूर रहमतुल्लाह आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम उमूर पर जान दिया। हजरत इमाम रबिया रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा मोहतरमा, वो अपने बेटे का वाकिया ये बयान फरमाती हैं कि जब मेरे शोहर खरासान के जंग पर चले गए थे तो उस वक्त मैं उम्मीद से थी, इमाम रबिया मेरे पेट में थे और मेरे शोहर मुझे छोड़कर खरासान चले गए, इस्लामी फतुहात के लिए चले गए, जंग में चले गए, और उनकी इतनी जरूरत वहां महसूस हुई, इतनी जरूरत महसूस हुई कि इमाम रबिया के वालिद अब्दुल रहमान तकरीबन 27 साल तक 27 ईयर्स वो खरासान के इलाके में रहे और वहीं पर जंग लड़ते रहे, इस्लाम के लिए मुसलमानों की खातिर वो वहीं पर रहे, अपने साथियों के साथ घर को नहीं आए। लिखा है वाकयात की किताबों में कि इमाम रबिया की वालिदा को उन्होंने अब्दुल रहमान ने, उनका नाम अब्दुल रहमान था, उन्होंने 30,000 अशरफियां दी और कहा कि ये 30,000 अशरफियां आप रखो घर के अखराजात पूरे करना और जो भी आपको जरूरत हो पूरे कर लेना। 27 ईयर्स हो गए, इमाम रबिया की वालिदा, जब इमाम रबिया पैदा होते हैं तो इन्होंने पैदाइश के बाद जब 2 साल या 3 साल इनकी उम्र हुई तो इनकी वालिदा ने मस्जिद में लिदाकर इनको बिठा दिया, मस्जिद नबवी में तालीम हासिल करने के लिए। आज हमारी माएं और बहनें, उन पर यह जरूरी और लाजमी ये चीज बनती है कि वो अपने बच्चों को मस्जिद के इमाम साहब के पास भेजें। क्यों भेजें? ताकि उनका बच्चा भी दीनदार बने,
उनका बच्चा भी कुरान की तालीम से रोशनास हो जी, वालिदैन का फरमाबरदार बन सके। जब बच्चा शुरू ही से इस्लामी अकाइद को सीखेगा तो कोई भी खत्मे नबुव्वत का लुटेरा उस पर हमला नहीं कर सकेगा, बस समझ पा रहे, यानी कोई भी उसको बहका नहीं सकता, उसके ईमान में खराबी और शक नहीं डाल सकता। सिर्फ छोटे छोटे बच्चों को मकतब में भेजना ये मेरे माओ और बहनों की जिम्मेदारी है कि वो पाबंदी के साथ भेजे। तो इमाम रबिया की वालिदा ने मस्जिद में उनको दाखिल फरमाया और इतने बड़े इमाम बने, इतने बड़े इमाम बने कि इनके पास पढ़ने वाले, इनके पास पढ़ने वाले इमाम मालिक है। इनके शागिर्दों में कौन है? इमाम मालिक, जिनका मसलक चलता है मालिकी। इनके पास पढ़ने वाले इमाम अबू सुफियान सोरी। ये कब हुआ? 20 साल के बाद हुआ। इनकी वालिदा ने उनको कब तक पढ़ाया? 20 साल उन पर मेहनत की। इनके पास पढ़ने वाले इमाम औज़ई। इमाम औज़ई कौन है? इमाम आज़म अबू हनीफा के उस्ताद, बड़े बड़े उलमा इनके पास पढ़ने आते थे और इनका नाम बड़ा मशहूर हो गया इमाम रबिया के नाम से। 27 साल के बाद जब इनके वालिद जंग से वापस आए, जहाज से वापस आए, तो शाम का वक्त था, असर का वक्त करीब था, और अपने घर के दरवाजे पर दस्तक दी तो इमाम रबिया घर में थे, नौजवान थे और वक्त के मुहद्दिस थे वो। तो उन्होंने दरवाजा खोला, जैसे ही दरवाजा खोला तो उनके जो वालिद थे वो घर घर में दाखिल होने लगे। इमाम रबिया ने हाथ पकड़ लिया, ओ भाई अजनबी हो, मेरे घर में कैसे दाखिल हो रहे तुम? बाप ने बेटे को नहीं देखा था, बेटे ने बाप को नहीं देखा था। तकरीबन 4 या 5 माह हुए थे पेट में आए हुए इमाम रबिया को, इनके वालिद चले गए थे जिहाद में, जंग में। तो दोनों में तू-तू महीने होने लगी। जो पड़ोस में लोग थे वो लोग भी आ गए देखने के लिए कि क्या हो रहा है जी, आपस में झगड़ा हो रहा है। इमाम रबिया रहमतुल्लाह अलैहा की जो वालिदा थी वो जरा अंदर थी, वो जब तक आई तो इन लोगों में बहुत ज्यादा गुस्सा और बहुत ज्यादा आवाजें बुलंद होने लगी। उन्होंने आकर दोनों को रोका और खामोश किया, और माँ ने बेटे को कहा कि खामोश हो जाओ, मैं अभी तुम्हें सारा वाकया बताती हूँ। तो फिर लिहाजा दोनों को अंदर ले गए और बेटे को समझाया कि ये तुम्हारे अब्बा है, और अब्बा को कहा कि ये तुम्हारे बेटे हैं, ये तुम्हारे बेटे हैं। अब्दुल रहमान ने कहा, थोड़ी देर के बाद खाना वगैरह से फारिग हो गए, जब रात का हिस्सा गुजर गया तो बातचीत होने लगी, कहा कि वो जो 30,000 अशरफिया मैंने तुमको दिया था उसका क्या हुआ? कहा कि अच्छा, उसका हिसाब लेना चाहते हो, ठीक है, उसका हिसाब आपको कल मिल जाएगा। जब फजर का वक्त हुआ, मस्जिद नबवी के मनारों से फजर की अजान होने लगी, बीवी ने अपने शोहर को जगाया, कहा कि आप भी मस्जिद नबवी से नमाज पढ़कर आ जाए। लिहाजा ये भी नमाज पढ़ने गए, नमाज से फारिग हुए। नमाज के बाद देखा कि बहुत से लोग हैं जो गोल हलका की शक्ल में बैठे हुए हैं, और उसके बीच में एक नौजवान लंबी टोपी और अमामा बांधे हुए बैठा हुआ है, और वो लोगों को पढ़ा रहा है। इनको बड़ा रश आया, बहुत खुशी हुई, कहा कि मस्जिद नबवी में इतना हसीन और जमीन नौजवान और इसके इर्द गिर्द इतने लोग पढ़ने वाले, इनको बड़ी खुशी महसूस हुई। और एक आदमी से पूछने लगा, वो जरा अमामे में थे और जुब्बे तुब्बे में थे तो पहचान नहीं सके कि ये वही नौजवान मेरा बेटा है जो जिससे कल मेरा झगड़ा हो गया था जी, पहचान नहीं सके। तो एक आदमी से पूछा बाहर खड़े शख्स से कि ये नौजवान कौन है, ये मुहद्दिस कौन है? फरमाया, आपको पता नहीं है, पूरे मदीने में इसके दरसे हदीस के डंके चल रहे हैं, डंके बज रहे हैं, शोहरत हो रही है, हर एक की जबान पर इनका नाम है कि इमाम रबिया। बहुत खुशी हुई और खुशी खुशी घर गए, जाकर अपनी बेगम से कहा कि अच्छा, हमारा बेटा है वो जो मस्जिद नबवी में दरसे हदीस देता है। बेगम ने कहा, तो बताइए, आपको 30,000 अशरफियां मुबारक हैं या आपको ये बात मुबारक है और आपके लिए बाई से शर्फ व इज्जत है कि आपका बेटा मस्जिद नबवी में दरसे हदीस दे? फरमाया कि मेरा बेटा मस्जिद नबवी में दरसे हदीस दे। कहा कि उसकी तालीम पर मैंने वो तमाम अशरफियां खर्च कर डाली है। इसीलिए इससे हमें सबक यह मिलता है कि अपने बच्चों की सही तालीम और तरबियत का इंतजाम करें। पैसे खर्च हो रहे उससे ना डरे, आप मकतब की फीस बनने के लिए 200-300 रुपए के लिए पीछे ना हटे,
माए हो, हमारे भाई हजरात हो, सब कोई इसके लिए पीछे ना हटे, बल्कि पाबंदी के साथ मकतब को अपने बच्चों को भेजिए, अपने बच्चों को जहां लॉयर, इंजीनियर, डॉक्टर्स, प्रोफेसर बनाइए, वहीं पर कुरान की तालीम भी जरूर दीजिए। मैं मना नहीं करता, बड़ी खुशी होती है हमारे बच्चे अगर डॉक्टर होते हैं और साथ में वो कुरान पढ़ने वाला भी होता है। अगर लॉयर है और कुरान भी उसके टेबल पर रखा हुआ है, बड़ी खुशी की बात है। ये मुसलमानों की पहचान है कि लॉयर भी हो, डॉक्टर लॉयर भी हो और कुरान पढ़ने वाला हो, डॉक्टर भी हो और टेबल पर, मेज पर कुरान भी रखा हुआ हो जी। और अपने बच्चों को, क्योंकि मस्तूरात भी है, अपने बच्चों को कभी खुदारा गाली मत दो, बद्दुआ मत दो। बच्चा आपको परेशान करेगा, बच्चे तो बच्चे होते हैं ना, परेशान मत करो, गाली मत दो और उनको बद्दुआ भी मत दो। बच्चे परेशान करेंगे, तकलीफ देंगे, आपको टेंशन दिलाएंगे। आप अगर उनको गाली देते थे, कभी कभी वो गालियां, वो बद्दुआएं कबूल हो जाती। एक माँ थी, बच्चे ने जरा परेशान कर दिया। लिखा है, मैं वाकया पढ़ के आया, उसमें लिखा था कि एक माँ के बेटे, एक बेटे ने, एक बच्चे ने कोई कीमती चीज तोड़ दी। मिसाल के तौर पर कोई कांच वगैरह का कोई गिलास उलास होगा या कोई उमदा प्लेट रही होगी, वो तोड़ दिया किसी तरह गिराकर। माँ को बहुत गुस्सा आया और माँ ने कहा, इतनी कीमती चीज को तूने तोड़ दिया, तुझे भी अल्लाह ऐसे टुकड़े कर दे। इतना ऐसी बद्दुआ दे दी और अल्लाह ने वो सुन ली। ऐसा हुआ कि कई साल के बाद उनका कहीं दूसरी जगह एक मकान था, पुराना हो गया था, उस मकान को ये लोग गिराकर उसमें नई तामीर कराना चाहते थे। तो ये बच्चा जो कि नौजवान हो चुका था, बद्दुआ दी थी 7-8 साल की उम्र में, अब ये बच्चा 22 साल का हो चुका था, 22 साल का हो चुका था, वो मकान को गिराकर दूसरा मकान बनाना चाहते थे। अब्बू के साथ में ये नौजवान बेटा भी खड़ा था, ऐन उसी वक्त जब मिस्त्री वगैरह जो लोग होते हैं मकान तामीर करने वाले, उस पुराने मकान को गिराना चाहते थे, तो इन्होंने आवाज दी कि कोई है इधर, जो अगर है तो हट जाए। लेकिन वो आवाज इसके नौजवान बेटे के कान पर नहीं पड़ सकी और वो दीवार इसके ऊपर गिर गई, वो मकान इसके ऊपर गिर गई, जिसकी वजह से मकान गिर गया और जिसकी वजह से सर इसका अलग हो गया, पैर इसके अलग हो गए। बड़ा दर्दनाक मंजर बयान किया है वाकई में। इसीलिए कभी अब खुदा अपने बच्चे को बद्दुआ तो मत दो, बल्कि गुस्से की हालत में, टेंशन की हालत में बच्चे ने आपको तकलीफ दे दिया, परेशान कर दिया, ऐसी दुआ दो कि उसके जिंदगी भर काम। शेख सुदेश, जिनका कुरान सुनते हैं ना, मक्के के इमाम है शेख अब्दुल रहमान सुदेश, बहुत प्यारे अंदाज में पढ़ते हैं, बड़ी उमदा आवाज है। उनकी वालिदा ने उनको क्या बद्दुआ दी थी मालूम है? बद्दुआ नहीं, दुआ है। वो बच्चे होते हैं परेशान करते हैं माँ बाप को, माँ को जरा परेशान कर दिया। माँ ने क्या दुआ दी? कहा, जा बेटा, तुझे अल्लाह काबे का इमाम बना। ये दुआएं होती, दुआएं देना चाहिए। समझ में आ रही बात? इसीलिए कभी भी बच्चों को बद्दुआ मत दो। मैंने गुज़िश्ता मजलिस के अंदर एक बात बताई थी कि एक सहाबी थे जो फजर की नमाज पढ़ते और फौरन नमाज के बाद चले जाते, दुआ में शरीक नहीं होते थे और हुजूर की मजलिस में भी शरीक नहीं होते थे। हुजूर ने एक मरतबा पूछ लिया कि भाई आप क्यों इस तरह करते हैं, आप मजलिस में भी शरीक नहीं होते, दुआ में भी शरीक नहीं होते। तो उन सहाबी ने बताया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर के करीब में सहन में एक यहूदी के दो खजूर के दरख्त हैं, दो खजूर के दरख्त हैं और उसकी टहनियां मेरे घर की तरफ झुक रही हैं और उससे खजूर गिर जाते हैं और मेरे आंगन में पड़ते हैं, तो लिहाजा मैं कोशिश ये करता हूं कि मेरे बच्चे उठने से पहले घर को जाऊं और उसके जो खजूर मेरे आंगन पर गिरे हुए हैं मैं उठा करके उसके आंगन में डाल देता हूं, उसकी जमीन पर कर देता हूं, ताकि मेरे बच्चे वो खजूर उठा करके ना खाएं और मेरे पड़ोसी को इससे तकलीफ ना हो। पड़ोसी का इस तरह ख्याल करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश होकर उस सहाबी रसूल को दुआ दी कि तुमने अपने पड़ोसी का इतना ख्याल रखा। तो लिहाजा मुझे और आपको इस बात का भी पैगाम मिलता है, तलकीन की गई है कि अपने पड़ोसियों के हकूक का ख्याल रखें और अपने जहन और दिमाग में ये बात बिठाएं कि हमारे से हमारे पड़ोसियों को तकलीफ नहीं होना। आजकल ऐसा नहीं हो रहा, आजकल क्या करती हमारी माएं बहनें भी इतना कोशिश करती हमारा पड़ोसी हमारे से बेजार होना कभी भी।
ऐसा नहीं होना। अगर उनसे बदला लेने नहीं हुआ तो सुना सुना को गालियां देती लगा लगा को, ये भी जायज नहीं है, दुरुस्त नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला अमल की तौफीक अता फरमाए। चंद मसाइल हैं, चंद सवाल आए हुए हैं, इनके जवाब आप देख लीजिए। मोबाइल में हमारे नबी का नाम आया तो सो करके जवाब दे सकते हैं या नहीं? बिल्कुल दे सकते हैं, कोई हरज की बात नहीं है। अगर बेहतर यह है, अदब का तकाजा यह है कि उठकर बैठ जाएं, उसके बाद आप जवाब दे दीजिए, या सोकर ही मैसेज पढ़ रहे हैं उसमें नबी का नाम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल दीजिए, हरज नहीं है, दे सकते हैं। बाएं हाथ से तस्बीह कभी कभी पढ़े जा या नहीं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि दाएं हाथ से पढ़े। हुजूर रहमत आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी काम करते दाएं हाथ से करते थे। जो अच्छा काम होता है, अच्छे कामों की शुरुआत आप दाएं हाथ से करते थे। मिसाल के तौर पर आपको वॉच पहनना है तो दाएं हाथ से पहनना, अंगूठी पहनना है तो दाएं हाथ से पहनना। दाएं हाथ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे कामों की शुरुआत करते थे, और जो दूसरे काम है जो तहजीब के खिलाफ है उसको बाएं हाथ से करना चाहिए। मिसाल के तौर पर नाक साफ कर रहे हैं, कोई गंदगी साफ कर रहे हैं तो बाएं हाथ से किया जाए। बेवा औरत इज्जत में क्या क्या कर सकती है? बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो बेवा औरत नहीं कर सकती, चाहे वो औरत जिसको तलाक हुई है, तीन तलाक हो गई है, या फिर वो औरत जिसका शोहर इंतकाल कर गया है, वो बहुत से काम नहीं कर सकती। मिसाल के तौर पर इज्जत के दौरान जो बेवा औरत है जिसका शोहर इंतकाल कर गया, 4 महीना 10 दिन उसकी इज्जत है, और जिसको तलाक हुई है तो उसकी इज्जत है 3 माहवारी यानी 3 महीने हमारी बात। तो वो लोग बनाओ स्वीकार नहीं करेंगे, नए कपड़े नहीं पहनेंगे, तेल नहीं लगाएंगे, मेहंदी नहीं लगाएंगे, और भी बहुत सारी चीजें हैं। इस तरह अपने घर में रहें, बाहर न जाएं, एक ही रूम में रहना जरूरी नहीं है, उनका घर कितना बड़ा है कि पूरे घर में उन्होंने फिर सकती चल सकती है। लेकिन अगर उस घर में रहने के लिए उनको तकलीफ है या कोई जान का खतरा है, इज्जत का खतरा है, तो वो दूसरी जगह भी शिफ्ट हो सकते हैं, अपने मेले को भी जा सकती है, कोई फर्ज नहीं है। और अगर कोई ऐसी बात पूछना हो तो वो बाद में पूछ लें कि और क्या क्या कर सकती, क्या नहीं कर सकती, उसकी वजाहत करके सवाल कर लें। उल्लू अगर घर में आ गया तो क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए भाई? पूरे मोहल्ले वालों को दावत करना नहीं। बिल्ली सामने से आ गया, आ गई तो हमें गाड़ी लेकर जाते थे, बिल्ली सामने से गुजर गई, दुकान खोलने जा, आज दुकान ओपन करता नहीं मैं, क्यों? अगर तो बिल्ली आ गई ना। दावत को जाते थे, शादी को, बिल्ली आ गई तो आप शादी को नहीं जा रही, वापस हो गए जी। ऐसा नहीं है, ये ला अदवा वाला तैयारत वाला सफरा फिल इस्लाम। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कोई जानवर मनहूस नहीं होता, कोई चीज मनहूस नहीं होती, कोई महिला मनहूस नहीं होता, चाहे उल्लू आए या बिल्ली आए, उन्होंने भी अल्लाह के मखलूक है, ठीक है। इससे कोई हरज की बात नहीं है, बदशगुनी लेना ये दुरुस्त नहीं है, जायज नहीं है। उल्लू आपको बैठेंगे, कौवा आपको बैठेंगे, उन्हों भी अल्लाह के मखलूक है, जानवर है, वो अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम करो। आप नमाज नहीं पढ़े तो नहुसत होती, सो उल्लू आए तो नहुसत नहीं होती, समझ में आई बात जी। खड़े होकर वजू करना जायज है या नहीं? सिंक में बिल्कुल कर सकते हैं, खड़े होकर वजू कीजिए, कोई हरज की बात नहीं। सिंक में करें या गुस्ल खाने में करें या वजू खाने में करें, खड़े होकर कर सकते हैं। जिनके बच्चे नहीं हो रहे हैं, दूसरी शादी करना मुनासिब है या किसी बच्चे को गोद लेना बेहतर है? ये तो फैसला वो लोग करेंगे, वो मियां भी फैसला कर सकते हैं कि उनके लिए क्या चीज बेहतर है। कि अगर एक बीवी है, उनके बच्चे नहीं हो रहे हैं, तो दूसरी शादी करा देने में आप ये थे बेहतर है? नहीं, दूसरी शादी करा देने तो रोज झगड़े, रोज लड़ाया होते ही होते। हजरत थानवी अली रहमा की भी 2 बीवियां थी, उन्होंने क्या करते थे मालूम? बहुत आदर करते थे, बहुत इंसाफ करते थे। एक तरबूज लेने को आए तो उसमें 2 पीसा करते थे, 1 पीस इनको घर, इनके घर को, 1 पीस उनके घर को। आप अलग अलग तरबूज लेने को आ गए, अब क्या पता जो पहली बीवी को दिए वो तरबूज फिक्का हो सकता है, जो दूसरी को दिए वो मिट्टा हो सकता है। तो हजरत थानवी कहते हैं ये भी इंसाफ के खिलाफ है, इसके बारे में अल्लाह के यहां जवाब देना होगा। बहुत बारीक है मसाइल, ऐसी बात नहीं। शादी, 2 शादी करना ये कोई खेल नहीं है, बल्कि इंसाफ करना है, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो वो लोग फैसला करें, आपस में डिसाइड करें कि बच्चे को गोद में लेना बेहतर है या नहीं। हाँ, अगर आप बच्चे को गोद में ले रहे हैं तो आप उस बच्चे को, दूसरे के बच्चे को अपने नाम की तरफ रिश्वत नहीं कर सकते, वो बच्चा उनके बाप का रहेगा कभी नहीं, बात समझ में आ रही। हाँ, गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स वगैरह में अगर
किसी मसलहत की खातिर आप अपना नाम लगाना चाहें तो इसकी इजाजत है, गुंजाइश है। और जब वो बच्चा अगर आपके महरमात में से नहीं है या बच्ची है आपके लिए गैर महरम है, तो बड़ी होकर जब बालिग हो जाएगी तो बच्ची से आपको पर्दा करना पड़ेगा, या बच्चा है तो उससे आपको पर्दा करना पड़ेगा, आपकी बीवी को पर्दा करना पड़ेगा। हाँ, एक दूसरी शक्ल ये है कि आपकी बीवी की बहन अगर उनको ऐसी हालत है कि दूध वगैरह वो पिला दे, उनके छोटे बच्चे हैं 2 साल 2.5 साल की उम्र में, 2.5 साल की उम्र में अगर उस छोटे बच्चे को दूध पिला देते हैं तो ये रजाई खाला बन जाएंगी, दूध पिलाने वाली खाला बन जाएंगी, तो अब फिर पर्दा नहीं होगा। इसी तरीके से अगर शोहर की बहन ने उस छोटे से बच्चे को जो दूसरे का बच्चा है दूध पिला दिया तो फिर ये रिश्ता, दूध का रिश्ता कायम हो जाएगा, जिसमें भी पर्दे की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर खुद के भाई का बच्चा है या फिर खुद के बहन का की बच्ची या बच्चा है तो फिर उसमें कोई हर्ज की बात नहीं, ये अपने रिश्ते होते हैं। लेकिन एक बात है कि खालू और फूफा ये दोनों नामहरम होते हैं, इनसे पर्दा होता है। ठीक है, जिस कपड़े में तस्वीर हो उसमें नमाज होगी या नहीं होगी? तस्वीर वाले कपड़ों में नमाज पढ़ना मकरूह है, इसीलिए ऐसे कपड़ों में नमाज पढ़ना। हाँ, आस्तीन वाले कपड़ों में, टी शर्ट वगैरह में नमाज पढ़ना कैसा है? जो हाफ आस्तीन होते हैं ना उसमें नमाज पढ़ना मकरूह है। अगर फुल आस्तीन के हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाफ आस्तीन का हाफ आस्तीन के नहीं पहनना चाहिए, खुसूसन नमाज में ये मकरूह होती है। अल्लाह ताला समझने की तौफीक अता करे। दुआ करते हैं, اللهم لك الحمد والشكر اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اے اللہ اے پاک پروردگار رب العالمین، آج کی تفسیر کی مجلس کو بے انتہا قبول فرما۔ اے اللہ، تیرے نیک پیارے محبوب ترین پسندیدہ بندے بندیاں تیرے پاک گھر میں آ کر تیرے پاک کلام کو سمجھنا سیکھنا چاہتے ہیں، انہوں نے اپنا قیمتی وقت فارغ کر کے اللہ یہاں بیٹھے ہیں۔ اے اللہ، یہاں پر کافی دیر سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اے اللہ سن رہے ہیں، اے اللہ ان کی آمد کو، اس جذبے کو، اس شوق کو قبول فرما۔ اے اللہ، اسے نجات کا ذریعہ بنا۔ اے اللہ، ہم سب کو قرآن سے محبت عطا فرما، قرآن سے عشق نصیب فرما۔ اے اللہ، جو باتیں کہی گئیں سنی گئیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اپنی طرف سے بیان کرنے سے حفاظت فرما، جیسا تو نے بتایا تیرے نبی نے ہم تک پہنچایا ویسے ہی بتانے اور سکھانے کی توفیق عنایت فرما۔ اے اللہ، مسائل کو جان کر، سیکھ کر، سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اس پورے مجمع کو قبول فرما، ان میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما۔ اے اللہ، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے اللہ، بچوں میں، بڑوں میں، بوڑھوں میں، جوانوں میں، مسکرات میں اللہ دین کو زندہ فرما۔ ہم سب کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ جو احباب تیرے راستے میں خرچ کر رہے ہیں، اے اللہ اپنے جان مال کو لگا رہے ہیں، اے اللہ انہیں قبول فرما، انہیں تو اور عطا فرما۔ ہمارے دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے تیرے پیارے حبیب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے میں قبول فرما۔ جزا اللہ عنا محمد ما روى عنه صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ۔